हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल बासिक इन्फो पर। अगर अभी तक आपने अपने चैनल बासिक इन्फो को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा बेल के ऑल पर क्लिक कर दें ताकि हमारे दोबारा जो भी वीडियो बनाए जाए वह सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, आज हम बात करने वाले हैं यूपी ट्रिपल एससी के बारे में कि यूपी ट्रिपल एससी के दोबारा क्या नया नोटिस आया है। यूपी ट्रिपल एससी के दोबारा 2019 में जूनियर असिस्टेंट की एक वैकेंसी निकाली गई थी, उसी को लेकर एक नोटिस आया है कि उस नोटिस में क्या बताया गया है। तो चलते हैं उस नोटिस पर जो यूपी ट्रिपल एससी के दोबारा निकाला गया है। दोस्तों, ये वो नोटिस है जो यूपी ट्रिपल एससी के दोबारा निकाला गया है। यूपी ट्रिपल एससी के दोबारा एक वैकेंसी निकाली गई थी 4/2019। यह 2019 की वैकेंसी थी। इसका एग्ज़ाम यूपी ट्रिपल एससी के दोबारा जनवरी के माह में करा लिया गया था। यूपी ट्रिपल एससी के दोबारा उसके बाद यूपी ट्रिपल एससी के दोबारा इसका रिज़ल्ट भी अनाउंस कर दिया गया था, परंतु इसकी टाइपिंग टेस्ट को लेकर अभी तक कोई नोटिस नहीं आ रहा था। तो उसी को लेकर यूपी ट्रिपल एससी के दोबारा एक नोटिस आया है कि जिन बच्चों ने यह एग्ज़ाम दिया था और जो कैंडिडेट इस एग्ज़ाम में क्वालिफाई हुए हैं, उनका जो टाइपिंग टेस्ट है वह 23/6/2021 से शुरू हो जाएंगे। अगर आपने इस एग्ज़ाम को दिया था और आप इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर दिया था तो यह न्यूज़ आपके लिए है कि जो आपका टाइपिंग टेस्ट है वह 23/6/2021 से स्टार्ट हो जाएगा और जो आपके एडमिट कार्ड है वह यूपी ट्रिपल एससी की वेबसाइट पर 7 से 10 दिन पहले अपलोड कर दिए जाएंगे। आप वेबसाइट पर जाकर अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये नोटिस था जो यूपी ट्रिपल एससी के दोबारा टाइपिंग टेस्ट को लेकर आया है। तो यह वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके हमें कमेंट बॉक्स में बताएं तथा वीडियो को लाइक करें, शेयर करें ताकि यह वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट के पास पहुंच सके। धन्यवाद।